हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। ये मैं रन्ना घर में टाली लगाया हूँ। आप लोग को अगर किसी भाई को भी अगर दरकार हो रन्ना घर या बाथरूम कहीं भी टाली लगाने के लिए तो मेरा वीडियो देखिए। रन्ना घर में बाथरूम में टाली लगाया हूँ। ये भगवान का फोटो है। ये मार्बल का दुकान में मिलता है। अगर आप लोग को चाहिए तो ज़रूर फ़ोन करना भाई। मार्बल मिस्त्री।